All right, now you're going to be calling a few very important people to. Mata, Pita, Gurudev. Good evening, friends. It's been a journey through Mr. Ganesh, and I took over this company. When I took over this company, there was a huge liability, and I didn't know God was with me. Today, the company is debt-free. And we have already started. I don't want to talk much. I'm a man of action. I believe in action. With blessings of my parents, we have taken head. Already through web, we have learned what we are and what we will do in the future. Thank you. Thank you. That's what they say, Rupali. People who actually do actions speak very little. He's a picture perfect. Ma'am, can I request you to come up on stage as well, please? You're a very important part of this whole evening. We'd love to have you on board. There you go. Ma'am, please. The women of substance. Alright, I'm gonna do something very impromptu, sir, because my heart is telling me to do it and I'm gonna do it. Malika, you are here to support Bala sir and GV Films. It's great to have you. Ma'am, please be here. You can't leave us like this. Come on, you're too special for that. Malika, 25 years of this historic journey, still going strong, launch of the website, and of course, a special inside information, it's his birthday as well. Oh my God. Wow. Oh, it is. And his mother's birthday as well. Malika, what do you have to say on all these celebrations happening back to back? I'm very happy to be a part of these celebrations and a very, very happy birthday to you. And congratulations to the newlywed couple. Come on, wow. Thank you so much, sir. And looking forward to our birthday celebrations with you. Thank you, ma'am. You're looking very pretty. And Malika, main to aap pe fida hoon yaar. मेरी वाइफ मायके गई है इसलिए मैं फ्लर्ट कर रहा हूँ. थैंक यू सो मच टू द फोर्स. प्लीज टेक योर सीट. थैंक यू मलिका. थैंक यू मैम. इट्स अ ग्रेट कंपनी एंड नाउ दे आर वेंचरिंग इनटू बॉलीवुड इनटू हिंदी फिल्म्स. And hopefully the success that they have faced in the Marathi cinema and Tamil cinema will continue in Bollywood as well. Tamil, Telugu and Kannada. Kannada also? Yeah, yeah. I didn't know that. Tamil, Telugu and Kannada. Jarur, tabhi hui baat chal rahi hai. Hamara saath hai, hamara saath rahega. थोड़ा पीछे तो हो जाओ, सांस तो लेने दो. पीछे रखो यार. हाँ, मेरे ख्याल से कंटेंट अभी बहुत ज़रूरी हो गया है और बहुत सी फिल्में दे आर डूइंग वेल. आई सॉ क्वीन, आई एब्सोल्युटली लव्ड इट. मैरी कॉम डिड वेरी वेल. सो दे आर ऑल कंटेंट ड्रिवन फिल्म्स, व्हिच इज अ ग्रेट टाइम. एक डायरेक्टर कोई अच्छा और यूनिक सब्जेक्ट लेके आएगा. ऑफर्स तो बहुत आ रहे हैं, लेकिन आई वांट टू बी वेरी कॉन्शियस शूटिंग द राइट स्क्रिप्ट, द राइट फिल्म. अरे आपके पास खत्म ही नहीं हो रहा. अगर कोई बायोपिक करने का मौका मिले तो किसके ऊपर करना चाहेंगे और क्यों? द्रौपदी के ऊपर. बिकॉज आई थिंक मिथोलॉजिकल फिगर है, बहुत ही इंटरेस्टिंग फिगर है. शी इज अ वेरी पावरफुल वुमन. हाँ जी, पांच लोगों से शादी. आप तो सिर्फ यही बात सोचते हैं पांच लोगों से शादी होती. शी वाज अ वेरी नहीं, शी इज अ वेरी स्ट्रांग फिगर है. इन माय माइंड शी वाज एक्सट्रीमली स्ट्रांग. थैंक यू सो मच. बालागिरी जी को मैं जानता हूँ 5 सालों से. मेरी एक दोस्त है ग्लोबल मैगजीन की मालिक सीमा पिंपले, उनके थ्रू मैं इनसे मिला था 5 साल पहले और हमेशा ये मुझे अपनी बर्थडे पे बुलाते हैं और मेरे को हमेशा फैमिली समझते हैं. तो मैं हमेशा इनकी जहाँ पे इज्जत मिलती है वहाँ जाता हूँ, आप लोग भी जानते हैं. तो इन्होंने मुझे बुलाया, आज मैं इन्हें
बर्थडे भी था भाभी जी का, वो भी विश करना था, और 25 इयर्स का वो भी था, तो आई विश ऑल द लक टू बालाजी। अभी अभी मल्लिका शेरावत ने बोला कि वो अगर बायोपिक का मौका मिले तो वो द्रौपदी के ऊपर करना चाहेंगे, तो आप किसके ऊपर करना चाहेंगे? मुझे बायोपिक का मौका मिले तो मैं टीपू सुल्तान पे करना चाहूँगा, क्योंकि टीपू सुल्तान एक ऐसा किरदार था हिंदुस्तान की इतिहास का जो उठाया नहीं जाता हमेशा, तो उनको उठाना बहुत ज़रूरी है, उनके बारे में जानना जनरेशन के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जिस तरह से शिवाजी को लोग जानते हैं उतना ही मायना टीपू सुल्तान जी का भी था, उन्होंने भी बहुत, मैं उन्हें पसंद करता हूँ। मेरी लव डे आ रही है फिलहाल, उसके बाद झोल कंपनी आ रही है, फिर उसके बाद मैं जब कंप्लीट करूँगा तो आपको बताऊँगा, फिलहाल ये दो फिल्में हैं, आप लोगों की दुआ चाहता हूँ, हमेशा दुआ करें। थैंक यू डार्लिंग। बालागिरी जर सर, बालागिरी सर को मैं इतने दिनों से जानती हूँ, और ऑब्वियसली मैं जानती हूँ कि वो कितने हार्ड वर्किंग हैं और कितने कंसिस्टेंट हैं अपनी चीज़ों को लेकर, कितने डिटरमिन्ड हैं अपनी चीज़ों को लेकर। तो आई एम श्योर अभी 25 साल ही हुआ है, अभी बहुत सारे और साल होने बाकी हैं, हज़ार होंगे, लाखों होंगे। जैसे ही मुझे कोई प्रोजेक्ट पसंद आ जाएगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। अगर कोई बायोपिक का मौका मिले कभी लाइफ में करने का, तो किसके ऊपर करेंगे और क्यों करेंगे? अभी कोई ऐसा आप, मौका मिले, कोई ऐसा पर्टिकुलर व्यक्ति हो जिसके ऊपर आप करना चाहते हैं? जब मौका मिलेगा तो मैं सोचूंगी, आप सडनली अगर मुझसे ऐसे कोई सवाल पूछेंगे तो जब तक मैं सोचना पड़ेगा, आप ऐसे थोड़ी उठ के बोलेंगे। अगर कल आपको ऐसा मौका दिया तो आप क्या, अगर आपको जिन मिल जाए आप तीन सवाल पूछेंगे तो क्या करेंगे? तो आपको सोचना पड़ता है ना, इट्स ऑल अबाउट दैट। थैंक यू। For more news and gossip, don't forget to subscribe to Bollywood Helpline.